पश्चिम बंगाल व झारखंड की सीमा से सटे मैथन इलाके में NH2 पर पुलिस की ओर से ट्रकों के आवागमन पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। पिछले 48 घंटों से ट्रकों की आवाजाही पर रोक लगाई गई है। हालांकि ट्रक ड्राइवरों को आवागमन ठप करने की वजह भी प्रशासन की ओर से नहीं बताई जा रही। इस बीच बेवजह सड़क पर रोके जाने का विरोध करने पर ट्रक ड्राइवरों व CPVF कर्मियों में वाद विवाद हो गया। आरोप है कि कुछ ट्रकों में तोड़फोड़ भी की गई। सनमार्ग आसनसोल की रिपोर्ट। आज नहीं, परसों 7 बजे से लेकर के और गाड़ी अभी तक रात में पैसा ले लेके लोग गाड़ी छोड़ दे रहा है। पुलिस उधर से रोंग साइड से गाड़ी, सब केला वाला गाड़ी है, सबको 300 रुपया लेके इधर छोड़ दे रहा है और रोड इधर का ब्लॉक कर रखा है। उसके बाद में हम लोग खाने पीने का हर चीज का दिक्कत है, समझे ना। तो कितने पानी तक का सुविधा नहीं है किसी चीज के लिए। ड्राइवर इस समय बिल्कुल बेहाल है। हर आदमी इस पे कितने ड्राइवर तो बीमार हो गए हैं, कितने मुहर्रम में त्योहार पे पहुंचने के लिए बेचारे गाड़ी में ही पड़े रह गए हैं, यही बंगाल के हमारे कलकत्ता के। तो भैया ये इसीलिए हम लोग स्ट्राइक किए हुए हैं और NH पे कोई भी बैरियल नहीं होगा। हाईवे के ऊपर हाईवे पे हम लोग बैरियल नहीं चाहते। अदर स्टेट जैसे पूरे इंडिया में गाड़ी चल रही है वैसे बंगाल के अंदर भी चलनी चाहिए। खिदिरपुर तक पहुंचने की दूर छोड़िए, बंगाल बॉर्डर से चिरकुंडा से बाकी जितनी स्टेट हमने गिनाया है, कहीं भी NH पे, रोड पे, हाईवे पे कोई पुलिस वाला कभी किसी गाड़ी वाले को रोकता हो तो हम लोग गुनहगार हैं। क्या यही एक स्टेट अलग बना हुआ है? दिक्कत ये है, पुलिस वाले को चल 150 दे भी देते हैं, गाड़ी वालों को ऐसा होता है। मेरी गाड़ी में परमल भरा पड़ा है और कल से यहाँ खड़ा, उसको भाड़ा क्या मिलेगा? गाड़ी वाले कहाँ तक के खाएंगे? ना ड्राइवर की तनख्वाह मिले, ना मालिक की किस्त भरे। परमल सब्जी वाला परमल, हाँ मजबूर, वहाँ भाड़ा ही नहीं मिलेगा, क्या करें जी।